ये गाइस लेनोवो का थिंकपैड, इसको हम खोलेंगे, इसके अंदर देखेंगे क्या है। स्क्रू को हम खोलेंगे, यहाँ पर स्क्रू, तो एक एक करके हम स्क्रू को खोल लेते हैं जल्दी जल्दी। पाँच साइड को ऐसे प्रेस करेंगे। पूरा भी खुल चुका है, इसका हम निकाल लेते हैं लैपटॉप का इनसाइड पार्ट। एक बार ऑन करके देख लेते हैं तरीके से ऑन हो रहा है। चलो